हिचकी यानी हिकअप्स। जब कभी हिचकी आती है तो लोग सोचते हैं कि हमें कोई याद कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। हिचकी का सीधा संबंध आपके डायफ्राम से है। ये वही मसल होता है जो आपकी सांस को कंट्रोल करता है। जब डायफ्राम में अचानक से स्पैम्स यानी झटका खाता है तो हवा तेजी से अंदर की ओर जाती है और आपकी वोकल कॉर्ड्स एकदम से बंद हो जाती है और यहीं टुक जैसी आवाज आती है और उसे हम लोग हिचकी यानी हिकअप्स कहते हैं। ये स्पैम्स कई वजहों से हो सकता है, जैसे जल्दी जल्दी खाना खाना या कोई तेज तीखी मसालेदार चीज को खा लेना या बहुत ही ठंडा या गर्म पानी पी लेना, और कभी कभी ये स्ट्रेस की वजह से भी होती है। असल में शरीर का तरीका होता है बताने का कि सांस लेने की रिदम बढ़ गई है और उसे कंट्रोल किया जाए। तो अगली बार हिचकी आए तो याद रखना, ये प्यार का मैसेज नहीं है, ये सिर्फ डायफ्राम का स्पैम है।